प्रेग्नेंसी समय रे डाएट जेतिकी जरूरी एक्सरसाइज प्राणायाम योगासन मध्य सेतिकी जरूरी किछि योगासन रही जहाद्वारा कि मन शांत रही थाए यह द्वारा पिलाटी सुस्थ मध्य जन्म होता है किंतु आपण जानिबा दरकार एही सरल योगासन गुड़िक कौन आसंतु भेटिबा आम योग गुरु को एवं जानिबा एही योगासन विषय। गर्भधारण समय रे जो कॉम्प्लिकेशंस गुड़ा देखा दे था नारी मानकर इमोशनल और फिजिकल बॉडी रे ताकू ओवरकम करने पे किसी सिंपल योगा आसन और प्राणायाम रही जदि आम नियमित भाव में अभ्यास करवा निश्चित भाव गोटे बढ़िया सुंदर भाव में मातृत्व लाभ करें आ गोटे सुस्थ शिशु को मध्य जन्म दे पारे। प्रथम 3 मास जदि कॉम्प्लिकेशन किसी अच्छी ताहले डॉक्टर परामर्श रे किंबा एक्सपर्ट परामर्श रे आपण जेकोसी एक्सरसाइज किंबा योगासन अभ्यास करें। तो प्रथम आसनटी करवा मेरु वक्रासन तापई 2 गोड़ को लंबाई बसीजे मेरुदंड को सीधा करने धीरे से डाहाण आंठ को बंका कर डाहाण पाद को बाम जंघ पाखे पूरा रखिने यही रकम भाव में 2 हाथर पापुली को बाम आंठ उपर रखिने लंबा श्वास नेबा देन निश्वास छाड़ी धीरे धीरे शरीर को बाम पट को मूव करवा 2 हाथ को यही रकम भाव में बटक साइड रखिने एंड धीरे से शरीर को बुले कि पछ को देखा चेष्टा करेंगे जी पारे देखिए नॉर्मल ब्रीथर सहित यही अवस्था रे 3 मास जाए आपको आराम से करेंगे। तापर जदि किसी कॉम्प्लिकेशन देखा ताहले आपको मोटे स्ट्रेन देवे ना मेरु वक्रासन सेम अभ्यास आम आरपट करवा नॉर्मल ब्रीथर सहित पछ को देखी मेरुदंड को सीधा रखी यही अवस्था किसी समय पर्यंत रे नॉर्मल ब्रीथर सहित मिनिमम 5 सेकेंड धरिबे देन श्वास नहीं कि सीधा हो पुणी ये अभ्यास को आरपटे करवा बाम आंठ को बंखा करने पाद को डाहाण जंघर भीतर पाखे रखिने 2 हाथर पापुली को डाहाण आंठ उपर रखिए लंबा दीर्घ श्वास नहीं धीरे धीरे निश्वास छाड़ी शरीर को बाम पट को बुले ने 2 हाथर पापुली को बटक साइड रखी पूरा शरीर को ट्विस्ट करेंगे बाम पट को आ पछ को देखा चेष्टा करेंगे। मेरु वक्रासन रो फाइनल पोजिशन रे नॉर्मल ब्रीथर सहित जेतिक समय पारुछंती रहिबे नतबा मिनिमम 5 सेकेंड धरी रखिबे ए अवस्था को देन श्वास नहीं कि सीधा हो ये थिला मेरु वक्रासन। या पर आसनटे करवा मार्जरी पे धीरे से 2 आंठ को बंका करी वज्रासन रे बसीजा वज्रासन रे बसीजा देन हाथे चखेंडे मापी नहीं 2 हाथर पापुली को शोल्डर तले रखिने जंघ और 2 हाथ को पैरेलल करने 2 आंठु भितर हल्का सा गैप करने ये है आमर बेस पोजिशन। देन श्वास भीतर को नहीं मेरुदंड को भूमि पट को आर्च करवा धीरे धीरे श्वास नहीं कि मुंड ऊपर को उठेगा ऊपर को देखा चेष्टा करवा फुल अवेयरनेस सहित श्वास प्रश्वास सहित निज शरीर कैपेसिटी हिसाब से ही करेंगे। देन धीरे से निश्वास छाड़ी धीरे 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 मेरुदंड को छात पट को आर्च करवा बेक को बंका करी थोड़ी को छाती रे लगेवा को चेष्टा करवा जदि छाती रे लागुनी ताले मोटे चिंता करेंगे एकदम स्लोली स्टीडली करेंगे मेरुदंड को छात पट को करेंगे। प्रथम 3 मास जाए या अभ्यास करेंगे देन पुणी थे देखी श्वास नहीं कि मेरुदंड को भूमि पट को आर्च करवा देन तापर वज्रासन में आप बसी पारे। सो यही अभ्यास को नियमित भाव करते निश्चित भाव गोटे सुस्थ मातृत्वर आप अधिकारी हो पारे आ गोटे सुस्थ शिशु को जन्म दे पारे। आज स्वास्थ्य सूत्र में आम सहित थे आम एक्सपर्ट एवं आपड़ जानिले मैटरनिटी केयर केमिति रहिबा दरकार कौन सब रही डाएट कौन सब रही सरल योगासन जहाद्वारा कि आप सुस्थ रे एवं सुस्थ रहिबा द्वारा ही गोटे पिलाटी सुस्थ जन्म हेबो एवं डॉक्टर को केमिति परामर्श करेंगे एवं केउं समय परामर्श करेंगे यह आप जानिले। आज तो समय हो जाए आम स्वास्थ्य सूत्र को ये रखा पुणी आसबि नेक्स्ट एपिसोड रे। नमस्कार।